नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है किशन और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने अपने हाथ में एक मोबाइल की बैटरी को ले रखा है। सो आप समझ ही गए होंगे कि आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोबाइल बैटरी को लेकर कि अगर आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो अचानक ख़राब हो जाए या फिर काम करना बंद कर दे तो आप कैसे मोबाइल की बैटरी को है अपने आप घर पर ही ठीक कर सकते हैं। आपको दूसरी बैटरी है वो परचेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस गाइस, आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखने की जरूरत पड़ेगी, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपके मोबाइल की बैटरी अगर फूल जाती है तो आपको उसके साथ कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। मेरा मतलब आपको उसे ठीक करने की कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि फूली हुई बैटरी है वो ठीक नहीं होती है। इसके विपरीत अगर आप उसके साथ छेड़खानी करते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो आपको अगर आपकी बैटरी फूल जाती है तो आपको उसे ठीक नहीं करना है, वो ठीक नहीं होती है। अगर हम सेकेंड नंबर पर बात करें तो आजकल के जो मोबाइल्स की बैटरी आती है उनमें लिथियम आयन का प्रयोग किया जाता है और उसके ऊपर एक कॉपर की परत चढ़ी हुई होती है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूं। ये बैटरी में जो परत होती है ये कॉपर की परत होती है और इसके माध्यम से ही है मोबाइल में विद्युत का संचार होता है और इसकी वजह से ही है मोबाइल ऑन और ऑफ होता है। सो गाइस, कई बार होता क्या है कि आपके मोबाइल ज़्यादा चार्ज करने की वजह से, पूरा दिन चार्ज करने की वजह से या फिर धूप में चार्ज करने की वजह से है, इस पर है कई बार कार्बन की मात्रा अधिक हो जाती है, इस पर कार्बन जम जाता है, जिसकी वजह से आपके मोबाइल की बैटरी है वो काम करना बंद कर देती है और आपका मोबाइल में विद्युत का संचार है वो नहीं हो पाता है और वो ऑन नहीं होता है। तो गाइस, ये सबसे बड़ी वजह रहती है। बहुत बार यही कारण होता है कि आपके मोबाइल की बैटरी है वो अच्छी तरह से काम नहीं करती है और आप दूसरी मोबाइल की बैटरी है वो परचेज करते हैं। सो गाइस, आपको करना क्या है, आपको थिनर की मदद से है इस कॉपर की परत को साफ करना है। आप या फिर कील ले सकते हैं या फिर कोई भी ऐसी चीज ले सकते हैं जिससे कि यहाँ से आप इसे थिनर के माध्यम से है साफ कर सकते हैं। और जब आप इसे साफ करके दोबारा अपने मोबाइल में लगाएंगे तो आपका मोबाइल है वो आसानी से उसमें है विद्युत का संचार होगा और आपका मोबाइल है वो ऑन या ऑफ होने लग जाएगा। सो गाइज, अगर आपके मोबाइल की बैटरी कभी भी खराब हो जाती है तो आप इस तरीके का यूज करके जरूर देखिएगा, आपको 100% आपकी बैटरी है वो वापस है वो काम करना शुरू कर देगी। इसके विपरीत अगर आपको और कोई भी जानकारी बैटरी से रिलेटेड आपको प्राप्त करनी है, अगर आपकी बैटरी किसी भी अन्य कारण से खराब हो गई है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं आपको सभी क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करूंगा। सो गाइज, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो आया होगा पसंद। अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।